प्रेस अलर्ट। आज हम पढ़ेंगे नीति वचन अध्याय 26। टुडे वी विल रीड प्रोवर्ब्स चैप्टर 26। जैसा धूप काल में हिम का और कटनी के समय जल का पड़ना, वैसा ही मूर्ख की महिमा भी ठीक नहीं होती। लाइक स्नो इन समर और रेन इन हार्वेस्ट, सो ऑनर इज नॉट फिटिंग फॉर अ फूल। जैसे गौरैया घूमते घूमते और सूप में नहीं उड़ते उड़ते नहीं बैठती, वैसे ही व्यर्थ श्राप नहीं पड़ता। लाइक अ स्पैरो इन इट्स फ्लिटिंग, लाइक अ स्वालो इन इट्स फ्लाइंग, अ कर्स दैट कॉजलेस डज नथिंग। घोड़े के लिए कोड़ा, गधे के लिए लगाम और मूर्खों की पीठ के लिए छड़ी है। A whip for a horse, a bridle for a donkey, and a rod for the back of a fool. मूर्ख को उसकी मूर्खता के अनुसार उत्तर ना देना, ऐसा ना हो कि तू भी उसके तुल्य ठहरे। Answer not a fool according to his folly, lest you be like him yourself. मूर्ख को उसकी मूर्खता के अनुसार उत्तर देना, ऐसा ना हो कि वे अपने लेखे में बुद्धिमान ठहरे। Answer a fool according to his folly, lest he will be wise in his own eyes. जो मूर्ख के हाथ से संदेश भेजता है, वह मानो अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारता और विष पीता है। Whoever sends a message by the hand of a fool cuts off his own feet and drinks violence. जैसे लंगड़े के पांव लड़खड़ाते हैं, वैसे ही मूर्खों के मुंह में नीति वचन होता है। Like a lame man's legs, which hang usual, is a proverb a mouth of a fool. जैसे पत्थरों के ढेर में मनियों की थैली, वैसे ही मूर्ख को महिमा देनी होती है। Like one who binds the stone in the sling is one who gives honor to a fool. जैसे मतवाले के हाथ में कांटा घड़ता है, वैसे ही मूर्खों का कहा हुआ नीति वचन भी दुखदायी होता है। Like a thorn that goes up into the hand of a drunkard is a proverb in the mouth of a fool. जैसा कोई तीर अंदाज को अकारण सब को मारता है, वैसा ही मूर्खों या राहगीरों का मजदूरी में लगाने वाला भी होता है। Like an arker who wounds everyone is one hires a passing fool or drunk. जैसे कुत्ता अपनी छांट को चाटता है, वैसे ही मूर्ख अपनी मूर्खता को दोहराता है। Like a dog that returns to his vomit is a fool who repeats his folly. यदि तू ऐसा मनुष्य देखे जो अपनी दृष्टि में बुद्धिमान बनता हो, तो उससे अधिक आशा मूर्ख ही से है। Do you see a man who is wise in his own eyes? There is more hope for a fool than for him. आलसी कहता है मार्ग में सिंह है, चौक में सिंह है। The sluggard says there is a lion in the road, there is a lion in the streets. जैसे किवाड़ अपनी चूर पर घूमता है, वैसे ही आलसी अपनी खाट पर करवटे लेता है। As a doe turns on its hinges, so does a sluggard on his bed. आलसी अपना हाथ थाली में तो डालता है, परंतु आलसिया के कारण कौर मुंह तक नहीं उठाता। The sluggard buries his hand in the dish, it wears him out and to bring out back to his mouth. आलसी अपने को ठीक उत्तर देने वाला सात मनुष्यों से भी अधिक बुद्धिमान समझता है। The sluggard is wiser in his own eyes than seven men who can answer sensibly. जो मार्ग पर चलते हुए पराये झगड़े में विघ्न डालता है, वह उसके समान है जो कुत्तों को कानों से पकड़ता है। Whoever meddles in a quarrel not on his own is like one who takes a passing dog by the ear. जैसा एक पागल जो जलती लकड़ियां और मृत्यु के तीर फेंकता है। Like a madman who throws firebrands, arrows and death. वैसा ही वह भी होता है जो अपने पड़ोसी को धोखा देकर कहता है मैं तो मजाक कर रहा था। Is the man who deceives his neighbor and says I am only joking. जैसे लकड़ी ना होने से आग बुझती है,
उसी प्रकार जहाँ कानाफूसी करने वाला नहीं वहाँ झगड़ा मिट जाता है। For lack of wood, the fire goes out, and where it is no whisper, quarreling ceases. जैसा अंगारों में कोयला और आग में लकड़ी होती है, वैसा ही झगड़ा बढ़ाने के लिए झगड़ालू होता है। As charcoal to hot embers and wood to fire is some quarrelsome man for a kindling strife. कानाफूसी करने वाले के वचन स्वादिष्ट भोजन के समान भीतर उतर जाते हैं। The words of a whisperer is are like delicious morsels. They go down into the inner parts of body. कानाफूसी करने वाले के वचन स्वादिष्ट भोजन के समान भीतर उतर जाते हैं। As the words of a whisperer are like delicious morsels, they go down into the inner parts of the body. जैसा कोई चांदी का पानी चढ़ाया हुआ मिट्टी का बर्तन हो, वैसा ही बुरे मन वाले के प्रेम भरे वचन होते हैं। Like a glaze covering at the earthen vessels are frequent lips with an evil heart. जो बैरी बात से तो अपने को भोला बनाता है, परंतु अपने भीतर छल रखता है। Whoever hates disacquaints himself with his lips and harbors disgrace in his heart. उसकी मीठी मीठी बात की प्रतीति ना करना, क्योंकि उसके मन में सात घिनौनी वस्तुएं छुपी रहती हैं। When he speaks, jealously believe him not, for there are seven abominations in his heart. चाहे उसका बैर छल के कारण छिप भी जाए, तो भी उसकी बुराई सभा के बीच में प्रकट हो जाएगी। Though his heart be covered with the deception, his wickedness will be exposed in the assembly. खड्डा खोदे वही उसी में गिरेगा। Whoever जो पत्थर लुढ़काए वह उलट कर उसी में लुढ़क जाएगा। Whoever digs a pit will fall into it, and a stone will come back on him who starts his rolling. जिसने किसी को झूठी बातों से घायल किया तो हो वह उससे बैर रखता है, और चिकनी चुपड़ी बात बोलने वाला विनाश का कारण होता है। A lying tongue hates its victims and a flattering mouth works ruin. Amen. Amen. प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे। जय मसीह की। प्रेज द लॉर्ड। हम फिर मिलेंगे आज की नाइट प्रेयर में। तब तक के लिए जय मसीह की। प्रेज द लॉर्ड। मे गॉड ब्लेस यू।